दिवाली की रोशनी से हमारा एसएफएल परिवार भी जगमगा उठा है। आज हम सब ने मिलकर की दिवाली पूजा, दियों की लौ के साथ मांगी खुशियों की दुआ और एक संकल्प भी लिया, हम लोगों तक हीरिंग अवेयरनेस पहुंचाएंगे। मेहंदी का रंग, हंसी की गूंज और दोस्तों की बातें, यही तो त्योहार की सबसे प्यारी आवाजें हैं। चलो इन आवाजों को हमेशा सहेज कर रखें। नाच, गाना और मुस्कुराहटें जब सुनाई दे हर ताल, हर गीत, तभी तो होती है असली दिवाली। अंताक्षरी, ठहाके और जोश भरे पल, हर आवाज में बढ़ाई खुशियों की गूंज। टीम गेम्स, रस्साकशी और हंसी का शोर, यह है मिलकर मनाने की खुशी, यानी द साउंड ऑफ टुगेदरनेस। और हाँ, एक प्यारा सरप्राइज भी, जन्मदिन के केक के साथ खुशियों की मिठास दोगुनी हो गई। साथ में खाना, साथ में मुस्कुराना, ये लम्हे हमें याद दिलाते हैं सुनना कितना खूबसूरत एहसास है। और जब बात दिवाली की मिठास की हो तो एक छोटी सी सलाह भी, तेज आवाजों से अपने कानों की सुरक्षा करें, क्योंकि सुनना भी एक अनमोल तोहफा है। हर त्योहार की असली खुशी वही है जब सुनाई दे अपनों की हर बात, हर हंसी, हर दुआ। एसएफएल हीरिंग सॉल्यूशंस की ओर से आप सभी को शुभ और सुरक्षित दिवाली की शुभकामनाएं। इस दिवाली सिर्फ दिए ही नहीं, जिंदगी में सुनने की रोशनी भी जलाएं। गिफ्ट ऑफ हीरिंग, गिफ्ट ऑफ हैप्पीनेस, क्योंकि हर त्योहार तभी पूरा होता है जब सुनाई दे खुशियों की हर आवाज।